अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक है। और आपका दिन कैसा जा रहा है? और आज हम आप लोगों को नई रेसिपी सिखा रहे हैं। उस रेसिपी का नाम है ब्रेड चिकन पैटीज़। तो उसके लिए हमारे पास इंग्रेडिएंट्स है। फर्स्ट इंग्रेडिएंट्स है हाफ़ के जी चिकन। हमने इसको बॉईल करके श्रेड कर लिया है। हमारा सेकंड आइटम है 2 ऑनियन, जिनको हमने ऐसे चॉप कर दिया है। फिर हमारे पास 1 टेबलस्पून सोया सॉस, 1 टेबलस्पून विनीगर, 1 टेबलस्पून गरम मसाला, हाफ़ टेबलस्पून सॉल्ट, हाफ़ टेबलस्पून गार्लिक पाउडर, हाफ़ टेबलस्पून ब्लैक पाउडर। फिर 2 चिलीज़ है, उसके अंदर हमने विनीगर डाल के उनका मैश बना देना है। और यहाँ 1 कप मिल्क और इसके अंदर 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर डाला है। अभी हम सब चीज़ों को करेंगे मिक्स। हमारे पास ब्रेड क्रम्स हैं। फिर हमारे पास 4 एग है, जिनको हमने बीट कर लिया है। और हमारे पास ब्रेड है, जिनको हमने मिडल से काट के उनके साइड्स को अलग कर दिया है। फ्राई पैन ले लिया, उसके अंदर ऑयल डाल दिया। अभी हम इसमें ऑनियंस डाल देंगे। ऑनियन को सॉफ्ट कर लेंगे। हमने ऑनियन को सॉफ्ट करना, ब्राउन नहीं करना। जो हम रेसिपी शेयर कर रहे हैं चिकन की ब्रेड पैटीज़ की, हम ब्रेड से बना रहे, कोई फ्लफ के कुछ चीज़ें नहीं यूज़ करें, बस ब्रेड और आसान रेसिपी है ये। अभी हम दूध में कॉर्नफ्लोर डालते हैं, अभी वो डाल देंगे। मिक्स करेंगे। हम सॉल्ट डालेंगे, गार्लिक पाउडर और गरम मसाला, ब्लैक पाउडर और अभी फिर लास्ट में गरम मसाला। सारे स्पाइसेस डाल के हम मिक्स कर देंगे। ये कलर आ रहा है, लोग देख सकते हैं। हम चिकन डाल देंगे। बहुत टेस्टी रेसिपी है बिगिनर्स के लिए। आप लोगों को भी ज़रूर ट्राई करें। हम विनीगर, सोया सॉस और ये ग्रीन चिली और विनीगर का पेस्ट को डालेंगे। हर चीज़ों को डाल के हम सब चीज़ों को करेंगे मिक्स। गाइस, ये पानी लग रहा है ना, हम इसको फुल ड्राई करके फिर आप लोगों को बताते हैं। हमारा मसाला रेडी हो गया है। अभी हम इसको पैटीज़ में फिल करेंगे। ये है, अभी इसमें डालेंगे। आप लोग ने आराम से करना, गरम है। और इसके ऊपर एक और ब्रेड पैटी डाल के इसको कवर कर देंगे। और ऐसे हम सारे बना के आते हैं। ऐसा देख सकते हैं, हमारे ऐसे सारे पैटीज़ बन गए हैं। हमने इसके अंदर चिकन को फिलिंग करके ऊपर एक और डाल दिया है। ऑयल को गर्म होने के लिए रख लिया है। अब अभी हम एग में डिप करते जाएंगे, साइड्स अप डाउन हर जगह। और अभी ब्रेड क्रम्स में हम इसको डिप करेंगे और सारा ब्रेड क्रम्स इसके ऊपर डाल देंगे, साइड्स पे भी। हम इसको अंदर फ्राई पैन में डाल देंगे।
अभी साइड्स चेंज कर ली हैं, अब से ऐसे की तो अभी हम ऐसे करें। गाइस जो कुछ बन रहे हैं और ये हमारे जो बन गए हैं फाइनल लुक हमारे ब्रेड चिकन पैटीज का। अगर आप बताएं आपको कैसी लगी हमारी रेसिपी, अगर आपको अच्छी लगी तो हमको लगा लाइक फॉलो सब्सक्राइब, और मिलते हैं हमको नेक्स्ट वीडियो में। बाय।